तो एक अदद हमारे पास ये बारीक जो है ना रेक माल होना चाहिए, जो बिल्कुल ही बारीक हो। आपने वो रेक माल मारना है और हल्का हल्का आपने पानी इसके अंदर ऊपर डाल देना है, हल्का हल्का जितना दिल करे। और ये रेक माल आपने अच्छी तरह मारना है, बिल्कुल ही प्यार प्यार के साथ रेक माल मारना है और रंग ना उतरे इसका। हम मारते जाते हैं रेक माल इसके ऊपर, रेक माल मारते ही जाना है, मारते ही जाना है रेक माल। तो हम ये वीडियो थोड़ी सी आपको फर्स्ट करके दिखा देते हैं, क्योंकि हम ये रेक माल मार रहे हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। तो इंशाल्लाह जो मसला मसाइल है वो बिल्कुल ही वाश हो जाएगा। ज़बरदस्त वाला आपकी टैंकी अच्छी हो जाएगी। मेहनत तो थोड़ी सी लगेगी, लेकिन आपका टैंकी बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाएगा। आपके ये रंग जो नज़र आ रहा है उतरा हुआ, इसका कुछ नहीं हो सकता इसके रंग के अलावा। तो जो ये लैकर जो इसका ख़राब हुआ था धूप के अंदर, ये बिल्कुल सेट हो जाएगा आपके सामने। दूसरा आप देख रहे हैं, इंशाल्लाह ये कुछ भी नहीं है, बस आपकी थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है और कुछ भी नहीं है। इसके ऊपर हल्का सा आपको पानी जो है ना लगाते रहना है। पानी के साथ आपका रंग जो है ना वो ख़राब नहीं होएगा। और रेक माल आपका बिल्कुल जो है ना बड़ी वाला होना चाहिए, 0 साइज़ वाला रेक माल होना चाहिए। वो आपने इसको अच्छी तरह जो है ना लगा देना है। जितना भी आप इसके ऊपर मेहनत करते जाओगे उतना ये फ्यूल टैंक आपका साफ होता जाएगा। बहुत ही अच्छी तरह आपने इसे मारना है, जैसे हम मार रहे हैं। अपने हल्का हल्का पानी भी इसके ऊपर मारते जाएं, इंशाल्लाह ज़बरदस्त आपके सामने रिज़ल्ट आ जाएगा। कोई टाइम अक्सर धूप की वजह से ख़राब हो जाते हैं, धूप की वजह से बाहर खड़े होते हैं।